हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है एक न्यू वीडियो में। जैसे कि आपको मालूम है कि हम इस चैनल पर डेंटिंग, पेंटिंग और एक्सीडेंट गाड़ी का रिपेयर वीडियो दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मारुति सुजुकी की स्विफ्ट कार है। इसका फेंडर और डिग्गी डैमेज हो गया है, तो आज इसको हम रिपेयर करेंगे। कोशिश करेंगे कि काम 0-0 हो। तो वीडियो बहुत अच्छा बना है, लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखें। तो अगर हमारा चैनल अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों आप देख सकते हैं गाड़ी पेंटिंग के प्रोसेस में आ चुकी है। गाड़ी में जो छोटे मोटे डेंट है वो हम पुट्टी से कवर कर लेंगे और अच्छी से सैंडिंग करने के बाद गाड़ी को 2K प्राइमर यूज करेंगे।
देख सकते हैं कि गाड़ी पूरी फाइनल हो गई है और पेंटिंग में आ चुकी है और इसका कलर 3 कोट में है। पहला बेस, दूसरा पर्ल और तीसरा क्लियर कोट है। गाड़ी पेंटिंग होने के बाद फिटिंग का काम चालू कर दिया है। गाड़ी का एक एक पार्ट हम अच्छे से फिटिंग करेंगे, उसके बाद रबिंग होगा। रबिंग इसलिए ज़रूरी है कि गाड़ी का जो शाइन है वो बिल्कुल कंपनी जैसा लगे। तो रबिंग होने के बाद हम गाड़ी को वॉश कर लेंगे और वॉशिंग होने के बाद गाड़ी का हम फुल रिव्यू दिखाएंगे।
देख सकते हैं गाड़ी एकदम परफेक्ट तरीके से बनाई गई है। मुझे नहीं लगता कि गाड़ी को देख के कोई बता सकता है कि गाड़ी पहले एक्सीडेंट थी। हमारा वीडियो ये आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपने खास दोस्तों के पास ये वीडियो ज़रूर शेयर करें।